एक गांव में एक किसान रोज अपने खेत में काम करने जाता था। पास के जंगल में एक हाथी भी रहता था। एक दिन किसान ने देखा कि हाथी के पैर में कांटा चुभा है। उसने डरते हुए भी कांटा निकाल दिया। अगले दिन तेज बारिश में किसान की फसल बहने लगी। तभी वही हाथी आया और अपनी सूंड से मिट्टी जमाकर फसल बचा ली। किसान मुस्कुराया और बोला, भलाई कभी बेकार नहीं जाती। हाथी ने सूंड उठाकर किसान को सलाम किया